Good morning, dear learners. Good morning, ma'am. Sit down. How are you all? Okay. Now tell me, आप लोग कभी जंगल गए हो? No? Okay, because हम जंगल में क्यों नहीं जा सकते बताओ? क्या होता है वहाँ पे? हाँ, जंगली जानवर होते हैं और वो हमें खा जाते हैं, इसलिए हम जंगल में नहीं जा सकते। हाँ, और आप देखते हो आप कुछ जानवर ऐसे होते हैं जो हम घर में रखते हैं, क्या वो जंगली होते हैं? नो, वो पालतू होते हैं, उनको बोलते हैं डोमेस्टिक एनिमल्स। कौन से होते हैं? डोमेस्टिक एनिमल। और कुछ एनिमल ऐसे होते हैं जो जंगल में रहते हैं, उनको हम घर में नहीं रख सकते। अगर हम उनको घर में